أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین السلام علیکم میسج ٹی وی کے پروگرام من الظلمات الى النور میں آپ کا میزبان عبد المتین آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین اس پروگرام میں ہم آپ کی ملاقات ان خوش نصیب لوگوں سے کرواتے ہیں جنہیں اللہ نے کفر کے اندھیروں سے اسلام کی روشنی کی طرف آنے کی توفیق عطا فرمائی آج کے اس پروگرام میں بھی ہمارے ساتھ انہی خوش نصیب افراد میں سے ایک جناب شفقت صاحب موجود ہیں جن کو اللہ نے قبول اسلام کی توفیق عطا فرمائی تو آئیے شفقت صاحب سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں شفقت صاحب سب سے پہلے تو آپ اپنے خاندانی پس منظر کے بارے میں تھوڑا سا ہمیں بتائیں میرا خاندان الحمدللہ شروع سے مسلمان اور اہل سنت والجماعت پہ ہے آپ کی پیدائش کی جگہ بھی میری پیدائش لہور میں ہی ہوئی اور آپ نے جو اپنی ابتدائی تعلیم حاصل کی وہ کہاں سے حاصل میں نے جی سکولنگ جو میری تھی وہ نیو سکول بی بلاک ماڈل ٹاؤن میں ہوئی اس کے بعد ایف سی کالج سے گریجویشن کی سائنس میں پھر میں انگلینڈ چلا گیا یہ کرسچن تھیولوجی کی اسٹڈی کے لیے تو ادھر سے میں نے ماسٹرز کیا عیسائیت کے جو عقائد ہیں کرسچن تھیولوجی جو ہے اس میں ماسٹرز کیا جس وقت آپ نے ماسٹرز کیا اس وقت آپ مسلمان تھے نہیں اس وقت میں مسیحی تھا نہیں تو آپ کی پیدائش ایک اسلامی گھرانے میں ہوئی ہاں جی لیکن بدقسمتی سے عیسائی نظریہ رکھنے والے لوگ جو تھے وہ اسکول میں ان کی تعداد زیادہ تھی اور جب میں میٹرک میں گیا تو انہوں نے بڑا ایک خطرناک طریقے سے میرے مائنڈ کو پوائزن کرتے رہے اور بہت سے شکوک اور ابہام اسلام کے متعلق پیدا کرتے گئے اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میں عیسائیت کی طرف مائل ہوتا چلا گیا پھر ان لوگوں نے کہا کہ اب آپ اپنے آپ کو عیسائیت کی خدمت کے لیے وقف کر دیں تو اس سلسلے میں میں انگلینڈ گیا وہاں سے عیسائیت کی تعلیم حاصل کی پھر مبلغ بن گیا عیسائیت کا پرچار کرتا تھا تو ایسے میں مطلب جس وقت آپ اسلام سے عیسائیت کی طرف گئے اس وقت کیا ایج تھی آپ اس وقت ہارڈلی 14-15 سال ایج تھی میری جس سکول میں آپ پڑھتے تھے جہاں آپ نے بتایا کہ آپ کے ذہن کو پوائزنائز کیا گیا وہ مسلم سکول تھا یا کوئی کرسچن سکول تھا وہ کافی عرصہ پہلے کرسچن سکول تھا اس میں مسلم ٹیچرز بھی تھے لیکن زیادہ تر کرسچن ٹیچرز لیکن ایک وہ اس کا سمبولک قسم کا کرسچن سکول نہیں تھا جس طرح ایک ہوتا ہے کہ کرسچن سکول نہیں اس طرح کا نہیں تھا اس کے باوجود وہاں کے جو کرسچن ٹیچرز تھے وہ جو عام بچے جو مسلمان بچے تھے ان کو بھی کرسچینٹی کی تبلیغ کرتے تھے سب کو نہیں جس کو وہ جس پہ ان کی انٹینشن نیت اس طرح کی ہو کہ اس کو ورگ لانا ہے اور اسلام سے معاذ اللہ دور لے کے جانا ہے اس اسٹوڈنٹ کے ساتھ وہ جو ان کی گفتگو ہوتی تھی وہ انفرادی طور پہ بچوں کے ساتھ ہوتی تھی یعنی کہ جس کو ہاں جی بالکل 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 تو اس سکول سے پھر یعنی کہ وہیں پہ آپ نے دوسرے مذہب کو جی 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 اس کے بعد پھر انہوں نے ہی آپ کو اس طرف راغب کیا کہ اب آپ انگلینڈ جائیں وہاں جا کے جی جی تو آپ پھر وہ سکول سے جب آپ اعلیٰ تعلیم کے لیے انگلینڈ گئے جی اس کے جو اخراجات وغیرہ تھے وہ بھی انہوں نے ہی کیے یا ہاں جی انہوں نے کیے اچھا وہ کون سے ایسے ان کے ٹھنڈے تھے یا کون سی ایسی باتیں ہوتی تھیں جن سے وہ بچوں کو رگڑا کے اسلام سے عیسائیت کی طرف لے جاتے تھے دیکھیں جی ان کی باتیں بیس لیس ہوتی ہیں اور ان کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ منفی سوچ اسلام کے متعلق یہی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کیونکہ ڈیٹیل میں پھر بہت سی باتیں
हैं जो कि इस नशिस्त में नहीं हो सकते, तो मनफी रवैया उनका माज़अल्लाह इस्लाम के मुतालिक बहुत ज़्यादा है। अच्छा, कोई ऐसी स्पेसिफिक एक दो चीज़ें ताकि जो हमारे मुसलमान बच्चे हैं जो अब तो क्रिश्चियनिटी स्कूल में पढ़ते भी हैं, ताकि वो उनके माँ बाप उनको देखो उससे बचा सके, कोई ऐसी दो तीन स्पेसिफिक चीज़ें जो जिनकी तरफ उनका ज़्यादा फोकस होता था मुसलमान बच्चे को सही करने के लिए, वो कौन सी थी? देखें जी, उनका जो सबसे बड़ा हथियार होता है वो ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने शादी नहीं की, तो हालांकि उन्हीं की बाइबल में, क्रिश्चियंस की बाइबल में है कि तमाम अंबिया ने, बहुत कसीर तादाद में अंबिया कराम ने शादियां की और कोई ममानियत नहीं शादी की, तो वो क्योंकि उनकी सोच मनफी है तो वो कहते हैं कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने शादी नहीं की तो इस लिहाज से वो सबसे बालातर हैं या रूहानी दर्जात में बुलंद है, इस तरह से उनके टैक्टिक्स हैं मुसलमानों को उनके दीन से मुनहरफ करने के। सर, फिर आप वहाँ पे आपने क्या तालीम हासिल की इंग्लैंड में, किस जगह पर? मैंने जी मसीही इलाहियात जो है, क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन्स, उनके अकायद, वो उनकी तालीम हासिल की। और वहाँ से फिर आप वापस पाकिस्तान आए, या जो आपका दोबारा इस्लाम की तरफ जो सफ़र है वो इंग्लैंड में शुरू हुआ? इंग्लैंड में शुरू हुआ, लेकिन उस वक्त मेरा पुख्ता जहन नहीं था। मैं सोचो विचार में पड़ गया था कि मैं क्या करूं, लेकिन ये मैंने तहैया कर लिया था कि अब इंशाल्लाह मैं खुद से अल्लाह ताला की मदद से इस्लाम के एक मुस्बत अंदाज में इस्लाम की स्टडी कर। अच्छा, ये आपको सोच क्यों आई जबकि आपको मिशनरी स्कूल उस तरफ लेकर गए? जी, ये आपने बहुत उम्दा सवाल किया। ये सोच मुझे ऐसे पैदा हुई, इस तरह से आई कि एक अनपढ़ ईसाई से ले कर जिसने पीएचडी की, जो स्कॉलर है, वो माज़ अल्लाह इस्लाम को मनफी रंग में पेश करता है, तो मेरे जहन में आया है कि इस तरह से हो नहीं सकता कि माज़ अल्लाह इतनी ज़्यादा ये नुक्ताचीनियाँ और इतनी ये क्रिटिसिज्म इस्लाम पे हो, तो ये कुछ एग्जेजरेशंस इनमें हैं, तो मैंने सोचा कि मैं इन एग्जेजरेशन से बालातर हो के इस्लाम का मुतालिया करूं, स्टडी करूं। तो ये स्टडी फिर आपने इंग्लैंड में स्टार्ट की? हाँ जी, मैंने इंग्लैंड में स्टार्ट कर दी। ठीक है, तो वो कोई ऐसा मुसलमान दोस्त या कोई ऐसा कोई आदमी उसका कोई वसीला बना, या आपने खुद ही ये सोच कर और खुद ही इन बुक्स को? मैंने खुद ही जी स्टडी शुरू की, और एक मुझे बहुत मतलब इस जो मेरा एटीट्यूड था इस्लाम को कबूल करने की तरफ, उसमें मुझे मदद मिली। मैंने अहमद दीदात साहब की किताबें पढ़ी, उनकी वीडियो कैसेट्स जो थी वो देखी, और बल्कि ऐसा भी हुआ कि उन दिनों मैं इंग्लैंड में ही था तो उनका मुनाजरा ईसाई स्कॉलर्स के साथ था, तो जब वो मुनाजरा करते थे तो हमेशा ईसाई स्कॉलर्स वो उनके सामने ठहर नहीं थे सकते, बेबस हो जाते थे। तो फिर जो आपने इस्लाम कबूल किया दोबारा, वो पाकिस्तान आकर दोबारा इस्लाम? हाँ जी, मैंने पाकिस्तान आकर कबूल। ठीक है, तो अगर मैं आपसे ये जानना चाहूँ कि कोई एक ऐसी स्पेसिफिक रीज़न कि आप ईसाइयत से इस्लाम की तरफ आए, किसी और मज़हब की तरफ नहीं गए, इसकी क्या वजह? देखें जी, ये बहुत बुनियादी सवाल है। इसकी वजह ये है कि ईसाइयत में भी, बल्कि यहूदियत में भी, अल्लाह को एक माना जाता है। ये अलहदा बात है कि ईसाइयों ने अल्लाह को एक मानने की बजाय नज़रिया तसलीस बताया, जो कि खुद उनकी कुतुब मुकद्दसा से साबित नहीं होता है, बल्कि अंजील यूहन्ना में हज़रत ईसा मसीह अलैहिस्सलाम का ये कॉल दर्ज है, यूहन्ना 17 बाब 3 आयत, कि हमेशा की ज़िंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहद और बरहक को और यसु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। इसमें अगर तसलीस होती
तो हज़रत ईसा अलैहि सलाम यूँ फरमाते कि खुदा जो बाप बेटा रूहुल कुदस है उसको जानना हमेशा की ज़िंदगी है। उन्होंने ऐसा नहीं कहा, उनका अल्लाह को एक, खुदा को एक मानना। तो अब मैंने ये सोचा कि मतलब बाइबल का स्टूडेंट कह लें या स्कॉलर होने की निस्बत से मैंने ये सोचा कि बाइबल एक खुदा का दर्स देती है, लेकिन ईसाई लोग उसकी मुखालफत में ट्रिनिटी तसलीस बताते हैं। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावा नबूवत किया और आपने ईसाई लोगों को चैलेंज किया कि अल्लाह एक है, तो ये वही के बग़ैर मुमकिन ना था, क्योंकि आपने रस्मी तौर पे तालीम हासिल किसी इंस्टीट्यूशन से हासिल नहीं थी की, आपको आप पे वही नाजल होती थी। तो अल्लाह ने आपको बताया कि ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को कहें कि अल्लाह एक है। तो ये जो इस्लाम का बहुत ही उम्दा बुनियादी पहलू है कि अल्लाह ताला एक है, ये मुझे लगा कि बल्कि मुझे क्या लगना हकीकत है कि तमाम कुतुब साबका का दारो मदार अल्लाह ताला की तौहीद पर ही रहा है। ये अलहदा बात है कि किसी ने कहा कि उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, किसी ने कहा मसीह अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, लेकिन ये उनके मुंह की बातें हैं, ये बुतलान है, ये गुलव वो करते हैं और ये नाइंसाफ़ी करते हैं उन मुकद्दस हस्तियों के साथ, क्योंकि उन्होंने खुदाई का या खुदा की इबनियत का बेटा होने का कभी दावा नहीं किया। तो इस्लाम ने उसी पैगाम को, असल में कुरान मजीद क्या फरमाते, यही कहता है ना कि मतलब सब अंबिया मुसलमान इस्लाम की तबलीग करते थे, मुसलमान ही थे। तो यही चीज़ मुझे बहुत ज़ाती तौर पे ना सिर्फ पसंद आई बल्कि मेरी रूह जो थी, जो उसकी एक तशनगी थी जो ईसाइत में पूरी हो नहीं रही थी, वो इस्लाम के दामन में आके पूरी हुई। क्या ये बात कही जा सकती है कि आपका मुसलमान घराने में पैदा होना और ईसाइत की तरफ दोबारा जाना इस्लाम की सही तालीम ना होने की वजह से था? बिल्कुल, इस्लाम की सही तालीम ना होने की वजह से। और इसमें मैं ज़रा ज़ोर दूंगा कि जो क्रिश्चियन स्कूल हैं उधर बच्चों को अगर कोई भेजना चाहता है तालीम व तरबियत के लिए तो वो एहतियात का दामन ना छोड़े। तो जब आपने इस्लाम से ईसाइत की तरफ गए, आपके घराने वालों को ये सारी बातों का इल्म था कि आप इस्लाम छोड़कर ईसाइत की तरफ चले गए हैं, उनका उनको इल्म था, उनको क्या रद्द अमल था? असल में मेरे वालिद साहब, मैं 5-6 साल का होऊंगा तब वो वफात पा चुके थे, तो नाना नानी ने मेरी परवरिश की तो उन्होंने मुझे रोका, लेकिन इस नसरानियों ने इतना जहर मेरे जहन में भर दिया हुआ था कि उस वक्त मैं उस बात को, सच्चाई को कबूल ना कर सका। ये तो अल्लाह पाक का करम है कि बाद में अल्लाह ताला ने हदायत दी। बाइबल के मुतल्लिक थोड़ी सी गुफ्तगू है मुसलमानों के मुतल्लिक। मुसलमान ये समझते हैं कि बाइबल एक तहरीफशुदा किताब और हम कुरान मजीद के मुतल्लिक तमाम, चाहे वो मुसलमान कितना ही दिया गुजरा क्यों ना हो, समझता है कि ये कुरान मजीद एज इट इज़ है, जैसे ही ना देखो। तो आपने एक वक्त गुजारा ईसाइत के अंदर, ईसाई लोग भी क्या बाइबल को जो है ऐसे ही समझते हैं कि तहरीफशुदा किताब नहीं है, ये एज इट इज़ है जैसे अल्लाह की तरफ से आई? जो तो ईसाई लोग ईसाई मसीही इलाहियात से वाकफ नहीं है वो तो ऐसा ही समझते हैं, लेकिन जो थियोलॉजियंस हैं यानी उनके आलम हैं वो कहते हैं, वो ये कहते हैं कि बाइबल कॉन्टेन्स द वर्ड ऑफ गॉड बट बाइबल इज़ नॉट गॉड्स वर्ड, कि इसमें खुदा का कलाम पाया जाता है। खुदा का कलाम नहीं है? हाँ, बजाते खुद ये खुदा का कलाम है। अच्छा, आपने जो वहाँ तालीम हासिल की ईसाइत की, उसके बाद आप उनके एज अ फादर रहे,
उसको पादरी के तौर पे कहते हैं। हाँ जी, मुबशरे अंजील रहा। अच्छा, मुबल्लग यानी कि वो वहाँ पे आपने उसकी प्रीचिंग वगैरह भी की किसी चर्च वगैरह में? हाँ जी हाँ जी, मैं हांगकांग भी गया, सिंगापुर भी गया और थाईलैंड भी गया, यही तबलीग के सिलसिले में। एक तो आपने जिक्र कर दिया कि मुसलमानों में आपको अहमद दीदार जो हैं उनसे आप मुतासर हैं, इनके अलावा कोई ऐसी शख्सियत मुसलमानों में जिनसे आप मुतासर हैं जिनको आप समझते हैं? अलामा डॉक्टर अलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह उनसे। अच्छा, दूसरा आपने एक तो थोड़ा सा हमें एक परसेप्टिव बताया सैयद की तबलीग का स्कूलों में, बाकी मुल्क में जो मिशनरीज काम कर रही हैं जो ईसाइयत की तबलीग काम कर रही हैं वो कैसे कर रही हैं और वो किन हथकंडों को इस्तेमाल? ये एक बहुत बड़ा अलमिया है जी के बहुत से ऐसे लोग जो के मुल्क के राज चुराने के लिए मिशनरी के भेस में आते हैं, मसलन ऐसे एजेंट्स हैं दूसरे ममालिक के जो मुल्की राज चुराने आते हैं मिशनरी के भेस में, उनके हुलिये में, तो ऐसा है। और कुछ लोग जो हैं वो मुसलमानों को ईसाई माज़ल्ला बनाने के लिए ऐसे मिशनरीज आए हुए हैं और उन्होंने बहुत से मुसलमानों को गुमराह किया, जैसे कि तीन वारस रोड पे सैयद एजाज अहमद जैदी थे जो काफ़ी साल पहले ईसाई हो गए, सैयद से ईसाई हुए, फिर उधर ही उनकी वफात हुई। इस तरह और बेशुमार लोग, ख़वातीन, नौजवान लोग ईसाई होते हैं। और मैं समझता हूँ कि ये हमारा काम है, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम लोगों को बाइबल के मुतल्लिक बताएं कि ये तो बदली हुई किताब है, बाइबल इज़ नॉट द वर्ड ऑफ गॉड, ये एक मुहरफ किताब है। और दूसरा, हम अगर कोई इस बात को नहीं मानता कि बाइबल मुहरफ है तो फिर उसे ये बताया जा सकता है कि अगर इस बाइबल को ही मानते हो तो इस पर फिर आर्गुमेंट कर लो, क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा है कि मैं खुदा हूँ? क्या हम ये सोच सकते हैं कि जो बाइबल ही बताती है कि अयूब, हज़रत अयूब नबी की किताब उसका 25वें बाप में लिखा है जो कोई औरत से पैदा हुआ है वो क्यों कर पाक हो सकता है? ये ईसाइत का दोहरा मेयार है। एक तरफ तो वो जो औरत से पैदा हुआ उसको पाक ही नहीं मानते, और दूसरी तरफ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम से पैदा हुए तो उन्हें खुदा मानते हैं, दोहरा मेयार है। आपने जब दोबारा इस्लाम कबूल किया जी, वो जिन लोगों ने आप पर मेहनत की, जिन्होंने आपको ईसाइत की तबलीग की, फिर ईसाइत पढ़ने के लिए आपको इंग्लैंड भेजा, फिर वहाँ से ईसाइत की तबलीग के लिए दूसरे ममालिक भेजा, उनका इस बात पर क्या रद्द अमल था जब आपने दोबारा इस्लाम कबूल किया? वो मेरे दुश्मन बन गए। सबसे पहले तो उन्होंने लालच देने की कोशिश की, बहुत कसीर रकम अदा करने की कोशिश की, मैंने रिफ्यूज़ किया। और फिर दूसरा, उन्होंने धमकियां दी कि कत्ल करवा देंगे और इस तरह से गायब कर देंगे, मार देंगे। तो लेकिन वो कुरान पाक की आयत है जी कि अल्लाह ताला हर शय पे कादर है, तो जब अल्लाह ताला हर शय पे कादर है तो फिर हमें डरना नहीं चाहिए। और अल्लाह का बड़ा करम है कि एक बस मेरे साथ मिसहैप हुआ, मतलब कुछ लोग आए कहने लगे आप हमारे साथ डिनर करें, तो वो मैं उनके साथ गया, कहने लगे हम मुसलमानों को भी अच्छा समझते हैं तो आप हमारे भाई हैं। तो वो मुझे एक ऐसी जगह पे ले गए जहाँ पे मतलब कोई आबादी नहीं थी, मुझे ज़ख्मी करके फेंक दिया। तो मैं उधर ही पड़ा रहा, फिर रात गुजरने के बाद जब दूसरा दिन हुआ तो वहाँ से गाड़ियाँ वगैरह गुजरी, तो फिर मैं हॉस्पिटल से मरहम पट्टी करवा के घर आ गया। उन्हीं लोगों की। अच्छा, दूसरा आपसे ये पूछना है, पाकिस्तान में काफ़ी हम बैनर्स वगैरह देखते हैं, शफाया तकरीबात होती हैं और उन शफाया तकरीबात में हमारी इतलात के मुताबिक जो हमारे इलम में है बहुत से मुसलमान भी शरीक होते हैं,
वो शिफाए तकरीबात क्या होती हैं और मुसलमान उनमें क्यों जाते हैं? जी, पहली बात तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरा उसी चर्च से वास्ता रहा है जो शिफाया इबादत मुनक्कद करता है, उसी कलीसिया से, उसी चर्च से मेरा ताल्लुक रहा है। वो सब ढकौंसला है, ब्लंडर है, दूसरों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश है। बाज़ लोग हैपनाटाइज करते हैं, आप देखेंगे कि अगर कोई अपाहज है या डिसेबल है जो कि विजिबल प्रॉब्लम देखा जा सकता है, वो कभी ठीक नहीं होता है। जिसके सर में दर्द है या पेट में दर्द है, वो उसको हैपनाटाइज कर देते हैं, वो भी वक्ती तौर पे सही होता है, बाद में फिर वैसा ही हो जाता है। यानी ये लोगों को फरेब देने के लिए, फरेब देने के लिए। हाँ जी, हाँ जी, हाँ। अगर ये बात है, इनका ये दावा, तो मैं कहूँगा फिर वो मिसाल है ना कि हाथ कंगन आरसी क्या, तो फिर ये हॉस्पिटल्स चले जाएं, बीमार लोगों के लिए दुआ मांगें, बीमार तंदुरुस्त हों और लोगों को डॉक्टर्स की ज़रूरत ही ना रहे। ईसाइत की तरफ से मुसलमानों पे और दूसरे मज़ाहब की तरफ से, खुसूसन ईसाई की तरफ से मुसलमानों पे एक इल्ज़ाम लगाया जाता है कि इस्लाम कैसा दीन है जिसमें बहुत सारे फ़िरके हैं, कोई शिया है, कोई सुन्नी है, कोई ये है, कोई वो है। तो आप क्योंकि ईसाइत में रहे, तो आप ज़रा हमें बताएँ कि ईसाइत में भी फ़िरके मौजूद हैं? देखें जी, ये तो ईसाइत का मतलब, वो ईसाइत का लोगों को धोखा देने वाली बात है कि इस्लाम में इतने फ़िरके। इस्लाम में तो हमारे मुल्क में 4-5 फ़िरके हैं, मसलन शिया हैं, बरेलवी हैं, देवबंदी हैं, अहले हदीस हैं, और चंद एक फ़िरके होंगे अहले कुरान या दीगर। जबकि ईसाइत में अगर आप देखें तो 400 फ़िरके हैं, 400 फिरके आज से 15 साल पहले थे, अब का पता नहीं कितने और बन चुके हैं, मौजूद भी हैं इस वक्त। हाँ हाँ, छोटे छोटे ग्रुप्स मिला के ना कम से कम 400 फिरके ईसाइत में, लेकिन वो मतलब अपनी बात छुपा के मुसलमानों पे अटैक करते हैं माज़ल्ला। ये जो ईसाइत के ज़्यादा वेल नोन फिरके हैं वो कौन कौन से हैं? प्रोटेस्टेंट है, रोमन कैथलिक है, ऑर्थोडॉक्स हैं, ऑर्थोडॉक्स जो आर्मेनिया में पाए जाते हैं, और ये जो है ग्रीस उसमें पाए जाते हैं, मेन उनके वो प्रोटेस्टेंट हैं और रोमन कैथलिक और ऑर्थोडॉक्स मेन। इन दोनों तीनों में आपस में थोड़ा सा बताएंगे क्या फ़र्क है इनके कायदों में? जो रोमन कैथलिक हैं वो इब्तदा से चले आ रहे हैं, 3री-4थी सदी से उनका आगाज़ हुआ और वो फिर 16वीं सदी तक रहे और अब भी मौजूद हैं। जो प्रोटेस्टेंट फ़िरका था उसने 16वीं सदी में कहा कि ये जो रोमन कैथलिक चर्च का, ये बुतों को भी पूजता है, बुतों की परस्तिश करता है, बुतों के आगे शमाए रोशन करता है, बखूर जलाता है, और ये बाइबल की तालीम के खिलाफ जा रहे हैं। और प्रोटेस्टेंट कहते थे कि जो मसला लेना है वो सिर्फ बाइबल से लें, और रोमन कैथलिक कहते हैं कि बाइबल के अलावा बुज़ुर्गों की अकाबरीन दीन की जो बुक्स हैं उनसे भी लेने चाहिए। ये एक बड़ा फ़र्क है। और दूसरा फ़र्क ये है कि रोमन कैथलिक का एक रूहानी पेशवा पोप जिसे कहते हैं वो होता है, और वो जो फैसला सादर करता है वो पूरी दुनिया के रोमन कैथलिक्स को मानना पड़ता है। तो जबकि प्रोटेस्टेंट कहते हैं कि किसी पोप की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बाइबल उनके पास है और बाइबल को समझने वाले भी स्कॉलर्स मौजूद हैं, तो वो नहीं मानते, ये भी फ़र्क है। अच्छा, थोड़ा सा एक ये बताइए कि जो बाइबल है किसके भी कोई मुख्तलिफ पार्ट्स हैं या हिस्से हैं, कोई इंजील बनानस या इस तरह की कुछ, ये क्या चीज़ें हैं, इनमें क्या है? बाइबल के दो हिस्से, एक अहदनामा कदीम और एक अहदनामा जदीद। अहदनामा कदीम में
हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत तक और बाद में जिन अम्बिया पे सहाइफ़ उतरे उनका तस्करा और बयान है। अहदनामा जदीद में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतलिक चार अनाजील हैं जो कि फ़र्क फ़र्क वाक़यात बताती हैं। चारों का आपस में इख्तलाफ है। हाँ, इख्तलाफ है बातों। तो अब आपसे आखिरी गुजारिश है वो ये है कि जो लोग पैदाइशी तौर पर मुसलमान घराने में पैदा हुए और मुसलमान घराने में परवरिश पाते हैं उनके नाम आप कोई पैगाम देना चाहेंगे? जी बिल्कुल, जो लोग पैदाइश के हवाले से मुसलमान घरानों में पैदा हुए मैं उनके नाम ये पैगाम देना चाहता हूँ कि ये अल्लाह पाक ने उन्हें बड़ी एक ब्लेसिंग दी। उनकी खुशकिस्मती है कि उस दीन में पैदा हुए जिसमें जलीलुल कदर अंबिया भी की आरजू थी कि हम उस दीन में हम भी उम्मती के तौर पे आए, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ अल्लाह पाक ने कबूल भी की, तो वो शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी बसर करें। बड़ा दुख और अफसोस और रंज होता है जब देखते हैं कि मुसलमान लोग यहूद नसारा की तकलीद कर रहे हैं, तो दिल दुखता है कि अपने दुश्मनों की तकलीद कर रहे हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को माज़ल्ला तर्क करते हैं और यहूद नसारा की तकलीद करते हैं। तो दीन में ही फलाह है, दीन में ही रूहानी जिस्मानी सब चीज़ें चीज़ों की आफियत दीन इस्लाम में है, तो इसी को अपनाना चाहिए और ता हयात इसी में ज़िंदगी बस इसी की शरीयत अपनाते हुए ज़िंदगी बसर करना चाहिए। बहुत शुक्रिया शफकत साहब, शुक्रिया जी, टाइम निकाला और शुक्रिया जी जी। मोहसिन नाज़रीन आज के प्रोग्राम के लिए इतना ही। आपने शफकत साहब की बातें सुनी कैसे वो ईसाइत से इस्लाम की तरफ उनका कैसे सफ़र हुआ, उनके ईसाइत के मतलब इस्लाम के मतलब क्या ख्याल और क्या नज़रियात हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही। आप अब्दुल मतीन अपने प्रोग्राम मेज़बान को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम।